होने से मेरी बहुत पेन स्टार्ट हो गया था। नॉर्मल पेन है, बल्कि मैं ऐसे ही चुप बैठा था। 1-2 साल हो गया। अभी 2 साल के बाद थोड़ा ज़्यादा ही छूने को बहुत सारी जगह बताए। हमने वहाँ होम्योपैथिक भी, आयुर्वेदिक सब ट्राई करा। अभी तक तो कुछ भी कम नहीं हुआ। आज फर्स्ट दिन है, सर के पास आते ही अल्हम्दुलिल्लाह इतना कंफर्ट दिख रहा, उसकी बात बताने जाहिर नहीं कर सकता मैं। बहुत कम दिख रहा। बॉडी पूरी एक ही दिन में पूरी वर्कआउट हो गए। चलो एक दिन में आप कंप्लीट आप मुतमईन है ना सर ट्रीटमेंट से? ओके ओके। अभी ट्रीटमेंट देने के टाइम यानी तो ट्रीटमेंट के बाद अगर आपको कुछ डिस्कम्फर्ट वगैरह कुछ लगा है आपको तो बोल सकते हैं? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह आज तो ऐसा दिखा। अब तक मैं मतलब 2 साल में मेरे पूरी बॉडी इतना यूज़ नहीं किया, आज इसमें पूरा यूज़ किया। ये कैन वी से इमोशनल रिलीज फॉर दिस ट्रीटमेंट? अभी हम आपको जो ट्रीटमेंट अभी प्रोवाइड किए, आपके जो इमोशंस थे, जो भी आपके जहन में बैठी थी बात, उसको थोड़ा रिलीज लग रहा है, डीलोड लग रहा है अपने आप को? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, यानी स्ट्रेस लेवल जो था आपका इसकी वजह से डीलोड लग रहा है अभी आपको? बिल्कुल। चलो एक उम्मीद पैदा हो तशोला को बताए तो फिरे दवाखानों कम नहीं हुआ, गोलियां खा के जी जी जी। तो टेंशन हो रहा था मेरे को भी। आज जरा फिर भी रिलैक्स दिख रहा। चलो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम। हमारे हाथ में कुछ नहीं सर, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला शिफा देने वाले हैं। हमारी मेहनत है बस।